ट्रेनिंग वीडियो फुल मॉड्यूल में हम आपको यह बताएंगे कि यात्रा के दौरान जब इंजन हॉट इंजन अलार्म इंडिकेशन या लो लूप ऑयल अलार्म इंडिकेशन के साथ बंद हो जाए तो उसे ट्रबल शूट कैसे करें। हालांकि इंजन सिर्फ हॉट इंजन अलार्म के ट्रबल से ही बंद नहीं होता है, परंतु यदि LWS एक्सपेंशन टैंक में पानी की कमी के कारण ऑपरेट होता है तो हॉट इंजन अलार्म इंडिकेशन आता है और इंजन बंद हो जाता है। दोनों हॉट इंजन अलार्म एवं लो लूप ऑयल अलार्म इस तरह सुनाई देते हैं। वह दोनों इंडिकेशन पैनल पर लगे होते हैं जो ड्राइवर के सीट के पास कंट्रोल स्टैंड्स पर लगी होती हैं। आइए अब हम उस सेक्शन को देखते हैं जब इंजन हॉट इंजन अलार्म इंडिकेशन के साथ बंद हो जाता है।